हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आप सभी को मेरे चैनल में स्वागत है और मेरी तरफ से कोटि कोटि प्रणाम, जोहार, आदाब, सत श्री अकाल। आज सुबह का समय है और हमारी पत्नी हमसे काफी नाराज है क्योंकि मैं वीडियो नहीं बना रहा था, घर से मैं भाग जा रहा था बार बार। तो इस कारण ये है कि आप इनका आवाज पसंद करते हैं, मेरा आवाज नहीं करते हैं। इनके आवाज पर व्यू जाता है, मेरे आवाज पे ले जाता है, इसीलिए मैं इनको बोलती कि आप ही बनाइए। बस मैं आप लोग से दूर रहूंगी, लेकिन ये बोलेंगे। चलिए गाइस, मैं शपथ लेता हूँ कि मैं आज से अपने वॉइस में वीडियो बनाऊंगा, लेकिन इनके घर का पूरा कारनामा मैं दिखाऊंगा। क्या क्या घर में काम करती है, खाना कैसे बनाती है। कल दाल बनाई थी, कल दाल जला थी, जिसका वीडियो मैं नहीं ले जाऊँ आप लोग को। धन्यवाद।